ବିଶ୍ୱର ସବୁଠୁ ବଡ଼ ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ଦେଶ ଭାରତ ବିଗତ 77 ବର୍ଷ ମଧ୍ୟରେ ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ସୁଦୃଢ଼ ହୋଇଛି ଆମର ଗଣତାନ୍ତ୍ରିକ ଶାସନ ବ୍ୟବସ୍ଥା। ଗ୍ରାମସଭା ପଞ୍ଚାୟତରୁ ସଂସଦ ସବୁଠି ଲୋକ ବା ଜନଗଣଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧିତ୍ୱ, ଲୋକମତ ହିଁ ସବୁଠୁ ଉପରେ। ତେବେ ପୂରଣ ହେଉଛି କି ଲୋକଙ୍କ ଆଶା ଆକାଂକ୍ଷା? ସଂଘୀୟ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ କେନ୍ଦ୍ର ଆଉ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଛନ୍ତି ଅନେକ ଯୋଜନା, କେମିତି ଲୋକଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚୁଛି ସେସବୁ ଯୋଜନା। ନମସ୍କାର, ମୁଁ ନିହାରିକା, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଆମର ଏହି ବିଶେଷ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଲୋକ କଲ୍ୟାଣକୁ। ପ୍ରତି ସପ୍ତାହରେ ଗୋଟିଏ ସରକାରୀ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଆମେ ଲୋଡ଼ିବୁ ଆପଣଙ୍କ ମତ। ସରକାର ଫେଲ୍, ପାସ୍, ଆଭରେଜ୍ ନା ଏକ୍ସଲେଣ୍ଟ, ଆପଣ କରିବେ ତାର ଆକଳନ। ଆଜି ଲୋକ କଲ୍ୟାଣରେ ରହିଛି ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା। ବିଜେପି ସରକାର ଗଢ଼ିବା ପରେ ରାଜ୍ୟର କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନଙ୍କ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ପାଇଁ ଆଣିଛନ୍ତି ଏହି ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଯୋଜନା। ତେବେ କ'ଣ ଏହି ଯୋଜନା, କ'ଣ ରହିଛି ଏହାର ରୂପରେଖ, ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆରମ୍ଭରେ। ଶିକ୍ଷା ହେଉଛି ସଭ୍ୟ ସମାଜ ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରମୁଖ ମୌଳିକ ଆବଶ୍ୟକତା, କାରଣ ଶିକ୍ଷା ହିଁ ସମାଜରେ ଆତ୍ମସମ୍ମାନର ସହ ବଞ୍ଚିବାର ସୁଯୋଗ ଦେଇଥାଏ। ଆମ ଦେଶର ସରକାରୀ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଶିଶୁକୁ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସ୍ତର ଯାଏ ମାଗଣା ଶିକ୍ଷା ପ୍ରଦାନର ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି। ଏପରିକି ବିଭିନ୍ନ ସରକାରୀ ଯୋଜନାରେ ମେଧାବୀ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ପାଇଁ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ମଧ୍ୟ ମାଗଣା ବା ରିହାତିରେ ପ୍ରଦାନ କରାଯିବାର ସୁବିଧା କରାଯାଇଛି। ତେବେ ବିଭିନ୍ନ କାରଣରୁ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଇଁ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ପାଇବା, ବିଶେଷ କରି ବୈଷୟିକ ବା ବୃତ୍ତିଗତ ଶିକ୍ଷା ପାଇବା ସହଜ ହୋଇପାରେନି। ଅନ୍ୟ ସବୁ କାରଣ ମଧ୍ୟରୁ ଏକ ପ୍ରମୁଖ କାରଣ ହେଲା ଅର୍ଥ। ଏହି ସମସ୍ୟାର ଦୂରୀକରଣ ପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ କେତେକ ଯୋଜନା ବ୍ୟବସ୍ଥା ଥିବାବେଳେ ନିକଟରେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଆଣିଛନ୍ତି ଏକ ଯୋଜନା, ଯାହାର ନାଁ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା। ସେପ୍ଟେମ୍ବର 8 ଗଣପର୍ବ ନୂଆଖାଇ ଅବସରରେ ସମ୍ବଲପୁରରୁ ସିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାର ଶୁଭାରମ୍ଭ କରିଥିଲେ ଓଡ଼ିଶାର ମାନ୍ୟବର ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମୋହନ ଚରଣ ମାଝୀ। ସେହି ଅବସରରେ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନାର ମଧ୍ୟ ଘୋଷଣା ହୋଇଥିଲା। ସିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ସାମିଲ ହୋଇଥିବା ହିତାଧିକାରୀଙ୍କ ପିଲାମାନେ ଏହି ଯୋଜନା ଅଧୀନରେ ସୁବିଧା ପାଇପାରିବେ। ବୃତ୍ତିଗତ ତଥା ବୈଷୟିକ ସ୍ତରୀୟ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ପାଇଁ ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଆକାରରେ କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ବୃତ୍ତି ଆକାରରେ ମିଳିବ ଆର୍ଥିକ ସହାୟତା। ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କ କୃଷି ଓ କୃଷକ ସଶକ୍ତିକରଣ ବିଭାଗ ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେଉଛି ଏହି ଯୋଜନା। ଯୋଜନାର ନିୟମାବଳୀ ବାବଦରେ 2024 ସେପ୍ଟେମ୍ବର 27 ବିଜ୍ଞପ୍ତି ପ୍ରକାଶ କରିଥିଲା ସମ୍ପୃକ୍ତ ବିଭାଗ। ସିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ଯେଉଁମାନେ ଯୋଗ୍ୟ ହୋଇଛନ୍ତି, ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀ, ତାଙ୍କର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ବୈଷୟିକ ସ୍ତରୀୟ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଜ କରିବା ପାଇଁ ଗୋଟାଏ ଯୋଜନା ମଧ୍ୟ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କରାହେଉଛି, କୃଷି ବିଦ୍ୟା ନିଧି ଯୋଜନା। ଏ କୃଷି ବିଦ୍ୟା ନିଧି ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଏ ଦେବାର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଅଛି। ଏଥିରେ ଜଣେ ଏ ଚାଷୀ ପରିବାରର ଯିଏ ଆପଣଙ୍କର ସିଏମ୍ କିଷାନର ହିତାଧିକାରୀ ହୋଇଥିବ, ତାକୁ ଏ ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଯୋଜନା ମାଧ୍ୟମରେ 2 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ଦିଆଯିବ। ସିଏ ବୈଷୟିକ ସ୍ତରୀୟ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷାକୁ ଯିବ ଏବଂ ସେଠି ସିଏ ପାଠ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ଇଏ ସୁବିଧା ତାଙ୍କୁ ଦିଆଯାଉଛି। ନିୟମାବଳୀ ଅନୁସାରେ କ୍ଷୁଦ୍ର, ନାମମାତ୍ର ଏବଂ ଭୂମିହୀନ କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷା ଯୋଗାଇବା ଲକ୍ଷ୍ୟରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଛି କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା। ଯେଉଁମାନେ ମେଡିକାଲ, ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂ, କୃଷି ଏବଂ ତତ୍ସମ୍ପର୍କିତ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ, ନର୍ସିଂ ଡିପ୍ଲୋମା, IIT ଭଳି ପାଠ୍ୟକ୍ରମରେ ଉଭୟ ସରକାରୀ ବେସରକାରୀ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନରେ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷା ପାଇଁ ଯୋଗ୍ୟ ବିବେଚିତ ହେବେ, ସେପରି ମେଧାବୀ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କୁ ମିଳିବ ସ୍କଲାରସିପ୍। ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଭାବରେ ଯେଉଁ ବୃତ୍ତିଗତ ଓ ବୈଷୟିକ ସ୍ନାତକ ପାଠ୍ୟକ୍ରମଗୁଡ଼ିକୁ ଏହି ଯୋଜନା ଅଧୀନରେ ସାମିଲ କରାଯାଇଛି, ସେଗୁଡ଼ିକ ମଧ୍ୟରେ ରହିଛି MBBS, BDS, BHMS, BMMS, BPharma, ନର୍ସିଂ, BSc ନର୍ସିଂ, PBBSc, ଏଗ୍ରିକଲଚର, ହର୍ଟିକଲଚର, ଫରେଷ୍ଟ୍ରି, ଫିସେରୀ ସାଇନ୍ସ, କମ୍ୟୁନିଟି ସାଇନ୍ସରେ BSc ଅନର୍ସ, BBSc ଆଣ୍ଡ AH, ଏଗ୍ରିକଲଚରାଲ ଇଞ୍ଜିନିୟରିଂରେ
बीटेक बीबीए पीसीए एवं सेइ स्तरर अन्यान्य पाठ्यक्रम एआईएसएचई बा ऑल इंडिया सर्वे ऑन हायर एजुकेशन कोड पाइथिबा उभय सरकारी ओ बेसरकारी उच्च शिक्षानुष्ठान अध्ययन करथिबा छात्रछात्रीं को ए योजना रे शामिल करा जायछि। तेबे स्नातकोत्तर तथा मास्टर डिग्री एवं डिप्लोमा स्तर रे वृत्तिगत एवं वैषयिक शिक्षा पाई मध्य एही कृषि विद्या निधि स्कॉलरशिप योजना लागू हेबो, मात्र सेथिपाई निर्दिष्ट समय सीमा धार्य करा जायछि एवं से सबु स्वीकृति प्राप्त पाठ्यक्रम होइथिबार आवश्यक। एनआईटी आईआईटी एमएस आईसीएआर भली राज्य भितरे एवं बाहरे थिबा केतेक सरकारी वैषयिक शिक्षानुष्ठान रे प्रचलित पाठ्यक्रम पाई मध्य ए स्कॉलरशिप योजना लागू होई परिबो। तेबे आवश्यक बेले ए पाठ्यक्रम तालिका रे परिवर्तन करा जिवार नियम रखा जायछि। कृषि विद्यानिधि योजना रे शामिल हेबा पई जेउ योग्यतार मापदंड रहिछि सेति मध्य रे प्रमुख योग्यता हेउची सेही परिवारर छात्रछात्री एही योजनार उपकृत होइपारिबे, जेउ परिवारर मुख्य राज्यर कृषकंक पई उद्दिष्ट सीएम किसान योजनार हिताधिकारी होइथिबे। छात्रछात्री राज्य भितर किंबा बाहरर एआईएसएचई कोड प्राप्त सरकारी किंबा घरोइ उच्च शिक्षानुष्ठानरे मेरिट बा योग्यता भित्तिरे ना लेखाइबे। ଯେଉଁମାନେ ସରକାରୀ କିମ୍ବା ବେସରକାରୀ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନରେ ସେଲ୍ଫ ଫାଇନାନ୍ସିଂ କୋର୍ସରେ ନାମ ଲେଖାଇବେ ସେଥିପାଇଁ ନିର୍ଦ୍ଧାରିତ ଫି ସ୍କଲାରସିପ୍ ବା ବୃତ୍ତି ଆକାରରେ ମିଳିପାରିବ। ଅନ୍ୟ କୌଣସି ସ୍କଲାରସିପ୍ ଯୋଜନାରେ ସାମିଲ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀଙ୍କୁ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନାର ଲାଭ ମିଳିପାରିବ ନାହିଁ। ଏଥିପାଇଁ ସେମାନଙ୍କୁ ପୂର୍ବ ସ୍କଲାରସିପ୍ ଯୋଜନାରୁ ବାହାରି କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନାରେ ସାମିଲ ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଜଣଙ୍କୁ କେବଳ ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତିଗତ ବା ବୈଷୟିକ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ପାଇଁ ଏହି ସ୍କଲାରସିପ୍ ମିଳିପାରିବ। ରାଜ୍ୟ ବାହାରେ ଥିବା କୌଣସି ବେସରକାରୀ ଉଚ୍ଚ ବୈଷୟିକ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନରେ ଅଧ୍ୟୟନରତ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ଯୋଜନାରେ ଲାଭ ପାଇପାରିବେ ନାହିଁ ବୋଲି ନିୟମ ରହିଛି। କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଯୋଜନା ପ୍ରଣୟନ ପଛରେ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ହେଉଛି ଅନ୍ନଦାତା କୃଷକ ପରିବାର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ବୃତ୍ତିଗତ ଏବଂ ବୈଷୟିକ ଶିକ୍ଷା କ୍ଷେତ୍ରରେ ଶିକ୍ଷିତ ଏବଂ ତାଲିମ ପ୍ରାପ୍ତ କରାଇବା। ଏହାଦ୍ୱାରା ଆର୍ଥିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ପଛୁଆ ଥିବା କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନେ ବିଭିନ୍ନ କ୍ଷେତ୍ରରେ ନିଜକୁ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ କରାଇପାରିବେ। ସିଏମ୍ କିଷାନ ଯୋଜନାରେ ସାମିଲ କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନଙ୍କ ସ୍ୱପ୍ନ ପୂରଣ କରିବ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା। ଆର୍ଥିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ପଛୁଆ ଥିବା କୃଷକ ପରିବାରର ଭବିଷ୍ୟତ ପାଇଁ ଏହି ଯୋଜନା ପାଲଟିଛି ସାହା ଭରସା। ଏବେ ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଏହି ଯୋଜନା ବାବଦରେ ଆଉ କିଛି ଜରୁରୀ କଥା। ପିଏମ୍ ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା ବା ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କର ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା ଯେଉଁଟା ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ହେଇଛି, ମେଧାବୀ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ହେଇଛି, ଅତ୍ୟନ୍ତ ସ୍ୱାଗତଯୋଗ୍ୟ ପଦକ୍ଷେପ। ଆମେମାନେ ଆମ ପରିବାରର ଆମ ପୁଅ ପୁତୁରା ଝିଅ ଝିଆରୀମାନେ ଏଥିରେ ଲାଭାନ୍ୱିତ ହୋଇପାରିବେ। ଆମେ ଚିରକୃତଜ୍ଞ ଭାରତ ସରକାରଙ୍କ ପାଖରେ ଏବଂ ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ପାଖରେ। ଆମର ପିଲାମାନଙ୍କର ହାୟର ଏଜୁକେସନ୍ ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ସରକାର ସାହାଯ୍ୟ ଦେଉଛନ୍ତି, ଯେଉଁଥିରେ କି ପିଏମ୍ ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା ରହିଛି। ଆମର ପିଲାମାନେ ହାୟର ଏଜୁକେସନ୍ ପାଇଁ ସାହାଯ୍ୟ ସୁବିଧା ପାଇପାରିବେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କୃଷକ ପରିବାରର ଆର୍ଥିକ ଅଭିବୃଦ୍ଧି ଘଟିବା ସଙ୍ଗେ ସଙ୍ଗେ ସମ୍ମାନ ସେମାନଙ୍କର ବର୍ଦ୍ଧିତ ହେବ। କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନେ ବୈଷୟିକ ଓ ବୃତ୍ତିଗତ କ୍ଷେତ୍ରରେ ପାଇବେ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷା, ପୂରଣ କରିବେ ନିଜର ସ୍ୱପ୍ନ, ଆଉ ଅର୍ଥ ସାଜିବ ନାହିଁ ସେମାନଙ୍କ ସ୍ୱପ୍ନ ପୂରଣରେ ବାଧକ। ରାଜ୍ୟ ବିଜେପି ସରକାରଙ୍କ ଏକ ମହତ୍ୱାକାଂକ୍ଷୀ ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଯୋଜନା କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି। କୃଷି ଓ କୃଷକ ସଶକ୍ତିକରଣ ବିଭାଗ ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେଉଛି ଏହି ଯୋଜନା। ଏହାକୁ ଅଧିକ ଉପଯୋଗୀ କରିବା ସହ ଅଧିକ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ କିପରି ଉପକୃତ ହୋଇପାରିବେ ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତ ପ୍ରକାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଉଛି। ଯୋଜନାର ସହଜ କାର୍ଯ୍ୟକାରିତା ପାଇଁ ବିଭାଗ ତରଫରୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ହୋଇଛି ରୂପରେଖ। ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଯେପରି ସହଜରେ ଅନ୍ଲାଇନ୍ରେ ଆବେଦନ କରିପାରିବେ ସେଥିପାଇଁ scholarship.odisha.gov.in ପୋର୍ଟାଲ ମାଧ୍ୟମରେ ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଛି। ସରକାରୀ ଉଚ୍ଚ ଶିକ୍ଷାନୁଷ୍ଠାନର ଜଣେ ବିଦ୍ୟାର୍ଥୀ ଯେଉଁ ଟ୍ୟୁସନ୍ ଶୁଳ୍କ, ବାର୍ଷିକ ଶୁଳ୍କ, ଏକକାଳୀନ ଶୁଳ୍କ,
हॉस्टल शुल्क इत्यादि प्रदान करती। कृषि विद्यानिधि योजना रे तांकु सही अर्थ बैंक अकाउंट जरिया रे प्रदान करा जिवार व्यवस्था रहिछि। तेबे कौशन मनी बा कोनोसी फेरस्त योग्य अर्थ पई एहा लागू हेबनी। राज्यर बेसरकारी शिक्षानुष्ठान रे पाठ पढ़ुतिबा विद्यार्थीको सेमानको कोर्स फी अनुसार वृत्ति राशि प्रदान करा जिवो। जदि केही विद्यार्थी राज्य भितरर कोनोसी सरकारी वैषयिक शिक्षानुष्ठानर एक पाठ्यक्रम रे पीएचडी करुथांती तेबे सेही पाठ्यक्रम पई आवश्यक थिबा अर्थ प्रदान करा जिवो। मात्र जदि विद्यार्थी सेति पई अन्य कोनोसी वृत्ति योजना रे शामिल होइथिबे तेबे सेथिरे अर्थ काटर शर्तावली रहिछि। आईआईटी भली राज्य एवं राज्य बाहर उच्च शिक्षानुष्ठान वृत्तिगत पाठ्यक्रम नाम लिखाई विद्यार्थी को उद्दिष्ट अर्थ किंबा सर्वाधिक 1,00,000 टंका पर्यंत वृत्ति मिली पारिबो। अंडर ग्राजुएट पोस्ट ग्राजुएट पीएचडी एवं बड़ शिक्षानुष्ठान मासिक 1,200 टंका एवं डिप्लोमा स्तर पाठ्यक्रम 1,000 टंका मेस बा हॉस्टल फी 10 मास जाए मिलिबार व्यवस्था रही। समस्त अर्थ डीबीटी माध्यम हिताधिकारी छात्र छात्री को मिलिबार नियम रखा जाइछि। सेथिपई हिताधिकारी छात्र छात्री निज नाम आधार संलग्न वैध और सक्रिय बैंक अकाउंट रही उचित। अन्य कोनसी योजना रे वृत्ति पाउथिले बा निज संपर्क रे कोनसी मिथ्या तथ्य देइथिबार जणा पड़िले किंबा अधारु अध्ययन छाड़देले एई वृत्ति बातिल होइ पारे। कृषि विद्यानिधि योजनार कार्यकारिता समीक्षा एवं कोनसी परिवर्तन पई सीएम किसान योजना अधीन राज्य स्तरीय जिला स्तरीय एवं एक क्रियान्वयन कमिटी गठन करा जाइछि। सीएम किसान योजना हिताधिकारी परिवारर जे पिला माने एई छात्रवृत्ति योजना रे शामिल हेबा पई इच्छुक समानंकर चलित वर्ष आवेदन करिवार शेष तारीख हेउछि 2024 डिसेंबर 25। एति पई उद्दिष्ट पोर्टल रे केवल ऑनलाइन माध्यम रे आवेदन करा जाई परिबो। आवेदन पत्र रे थिबा विभिन्न शर्त पूर्ण पूर्वक वृत्ति पई निजर योग्यता बाबदरे समस्त तथ्य प्रदान करिबा सह ऑनलाइन आवेदनर एक नकल पाखरे रखिबाक पड़िबो। योग्यतार समस्त मानदंड पूर्ण करुथिले मध्य छात्र छात्रीक आवेदन सेमाने अध्ययन करथिबा संपृक्त शिक्षानुष्ठानर मुख्य बा अध्यक्षक द्वारा प्रमाणीकरण हेबा आवश्यक। एथि पई शिक्षानुष्ठानर अध्यक्षक पोर्टलर यूजर आईडी एवं पासवर्ड जोगाइ देबार व्यवस्था होइछि जहाँ फलरे से आवेदनकारी विद्यार्थी द्वारा ऑनलाइन माध्यम रे प्रदान करा जाइतिबा समस्त तथ्यर सत्यासत्य जांच करि परिबे। जासे परे आवेदन गुड़ी को जिला मुख्य कृषि अधिकारी पाखकु पढ़ा जिवो। शिक्षानुष्ठान मुख्य मध्य निज शिक्षानुष्ठान प्रचलित विभिन्न पाठ्यक्रम ढांचा एवं शुल्क बाबद समस्त तथ्य प्रदान करिबे बोली नियम रहिछि। आवेदन पत्र जांच और वृत्ति मंजूरी प्रक्रिया रे जिला मुख्य कृषि अधिकारी एवं राज्य कृषि और खाद्य उत्पादन निर्देशक प्रमुख भूमिका रही। ऑनलाइन आवेदन पर उद्दिष्ट पोर्टल प्रति वर्ष जुलाई रु अगस्त एवं नवंबर रु डिसेंबर एही परी दुई थर खोला रहिबो। एही समय मते ऑनलाइन आवेदन करा जाई परिबो। तबे एथिपई गठित उच्च स्तरीय कमिटी आवश्यक हेले एही व्यवस्था रे परिवर्तन आनी पारंती बोली नियम रहिछि। जो माने चासी परिवार रो मेधावी छात्र तांकर घरे जो पिला माने अछंती तांको पिला मानक पई मध्ये कृषि निधि योजना रे आमर मुख्यमंत्री सेमानक पिला मानकर उच्च शिक्षा पई मध्ये मेधावी वृत्ति दबा पई मध्ये व्यवस्था करिछंती एवं जोथिरे कि पिला माने तांकर मध्ये उच्च शिक्षा पाई परिबे कि आईआईटी पढ़ो कि इंजीनियरिंग पढ़ो ए समस्त शिक्षा मध्ये से माने लाभ करि परिबे। सेथिपई सरकार समस्त प्रकार सहयोग राशि देबे। चासी परिवार लोक जो माने अछंगी गरीब नाम मात्र एवं कुद्र चासी सेमानक परिवार जो माने मेधावी छात्र छात्री अछंगी सेमाने उच्च शिक्षा पाया पई जेमति वंचित न होबे ए योजनाटा को सेही मानक पई उद्दिष्ट करा जायछि जाफळर तांको घरर जो माने मेधावी छात्र छात्री अछंगी सेमानंकर भविष्यत गठन दिगरे सरकारंकर केते बड़ चिंताधारा जोटा कि सेमानंकु भविष्यतरे आपणकर देखंतु आईएससी आईसीएआर हो आईआईएमटी हो आपणकर आईआईटी खड़गपुर हो एम्स हो एही सब जगा मानकर जेतेबेले हायर एजुकेशन पई गोटे पिला जाउछि सेठी लक्षाधिक टंका खर्च होउछि गोटे बापा माँकर तेणु सरकार चिंता कले जे गरीब कृषक परिवारर छात्र छात्री जो माने मेधावी छात्र छात्री अछंती सेमाने ए सब शिक्षारु वंचित न होवंतु
तेणु से यही सब शिक्षा संपूर्ण रूपे मागणारे जोगाई देवाई ये योजनाटी करेणु यहाँ हूँ सरकार आम ओडिशा बीजेपी राज्य सरकार गोटे जुगांतकारी पदक्षेप सीएम किसान रे सामिल प्रत्येक कृषक परिवार रे पिला जेपरी एही योजना रु लाभ पाई परिबे सेतपई तत्पर रहिची कृषि और कृषक सशक्तिकरण विभाग विभिन्न वृत्तिगत और वैषयिक शिक्षानुष्ठान सहयोग रे राज्य सरकार को एही महत्वाकांक्षी योजना सफलता लाभ करिवो बोली आशा करा जाउची। ब्युरो रिपोर्ट आर्गस कृषि विद्यानिधि योजना कृषक परिवारर पिलामने सहजरे और सुविधारे पाइबे वैषयिक और वृत्तिगत शिक्षा पाई आर्थिक सहयोग ए बाबद्रे कौन कहउछंती राज्यर बुद्धिजीवी नागरिक कौन कहउछंती खोद चासी परिवारर छात्र छात्री एवं सेमानंकर अभिभावक एबे आसंतु जानिबा सेमानंक मूल्यवान मतामत जानिबा योजना को नै किपरि उत्साहित अछंती सेमाने प्रधानमंत्री विद्यानिधि योजना ये योजना विशेषकर आम ए जानवाक पाच गरीब जो मैंने गरीब कृषक जो मान भूमिहीन आदि जमी ना घर पाने निश्चित यार लाभवान पाइपर भविष्य से मैंने विभिन्न प्रकार परीक्षा दे पारे जमीक आई आई टी आई आई एम एन आई टी एम्स आई सी आर यू विभिन्न योजना विशेषकर टैलेंटेड स्टूडेंट्स मैंने भविष्य में निश्चित यार उपकृत पाइपर ए सन्देह आदु ना तेरु आम अनुष्ठान किसी पिलामानको मध्ये आमे ए विषय अवगत करिचु सेमाने ए योजना विषय शुणी मध्ये सेमाने बहुत खुशी अछन्ति एवं भविष्यतर निश्चित एथरु लाभवान हेबे बोली आमे आशा रखिचु। कृषक परिवारर संतान संततिंक पई उद्दिष्ट कृषि विद्यानिधि योजना एहा सेही परिवारर पिलामानको मिलि परिबो जेउ परिवारर सीएम किसान योजनार हिताधिकारी होइथिबे। सीएम किसान हिताधिकारी पिलामाने राज्यर उभय सरकारी बेसरकारी शिक्षानुष्ठान और राज्य तथा राज्य बाहर रो प्रीमियर सरकारी शिक्षानुष्ठान वैषयिक तथा वृत्तिगत शिक्षा निमन्ते छात्रवृत्ति पाइबा पई योग्य विवेचित होई परिबे। कृषि विद्यानिधि योजना अधीन केउ पाठ्यक्रम पई वार्षिक केते छात्रवृत्ति डीबीटी माध्यम रे हिताधिकारी विद्यार्थी को प्रदान करा जिवो ताहार तालिका स्कॉलरशिप पोर्टल रे रहिछि। आग्रही आवेदनकारी सेही अनुसार आवेदन करि परिबे। आवेदन पई आधार कार्ड राशन कार्ड बासस्थान प्रमाणपत्र सीएम किसान हिताधिकारी पिता किंबा अभिभावकक आईडी मैट्रिक सर्टिफिकेट और पूर्व परीक्षार मार्कशीट इत्यादि प्रदान करबाक पडिबो। अनुसूचित जाति जनजाति और पछुआ वर्गर आवेदनकारीक पई जाति प्रमाणपत्र आवश्यक होइथाय। 2024-25 शिक्षा वर्ष पई एबे खोला रहिछि आवेदन पई उद्दिष्ट पोर्टल। आवेदनर शेष तारीख रहिछि December 25 तारीख। तेबे राज्य सरकारक एहि महत्वाकांक्षी योजना बाबतरे आमे लोडुथिलु किछि विद्यार्थी अभिभावक एवं बुद्धिजीवीक मत। आसंतु जानिबे सेमाने कोन कहउछन्ति एहि कृषि विद्यानिधि योजना बाबतरे। आमर गरीब श्रेणी छात्र मैंने आगर जमी पाठ पढ़ापी डरुले कारण से पाखे मूल्य नाला कितु एवं यही पीएम निधि विद्या योजना द्वारा से मैंने आगक बढ़ापी प्रेरणा पाइबे। से राज्य सरकार को मुझे धन्यवाद जनावे केवल यही योजना टी आई आई एम एन आई टी आई आई टी पाई हो धन्यवाद जनावे कारण मुझे गोटे गरीब श्रेणी पिला तो यह द्वारा मुँह भी उपकृत होगी मो सांग गरीब छात्र मैंने भी उपकृत हे से मुझे राज्य सरकार बहुत बहुत धन्यवाद दौर आम राज्य सरकार जो योजना कराक कह पीएम विद्यानिधि योजना ताद्वारा जो पे गरीब घर बापा माँ दिओ रोजगार कले से घर चलूला से योजनार हासिल मानने फायदा उठे पारे आोजनार तो मानते फायदा उठाई बिलकुल भी तेरे मात्र सन्देह करी मुझ फायदा उठे मो सा फायदा उठे कहि मुझे आपण मैंने भी योजनार फायदा उठातु जहाद्वारा पीला मान मन भितर पाठ पढ़ आग्रह आस द्वारा आम कौन जो मैंने हायर एजुकेशन पढ़ी पार नथिले से निधि योजना द्वारा हायर एजुकेशन पढ़ी पार्छन जहाँ आमर ये सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद एवं यह स्वागत योग्य कारण बहुत गरीब श्रेणी लोक मैंने अच्छा जोटा कि बाहर को पढ़ापी भी छाड़ पार पाला ये सरकार तहार सुविधा बहुत करें तो बहुत खुशी अच्छा तथा ओडिशार सब जनसाधारण
भाई भौनी माने समस्ते खुशी अछंदी आपने जानिथिबे आमर प्रिय मुख्यमंत्री तथा भारतीय जनता पार्टी जो हिसाबे लोकंकर सामनारे इलेक्शन पूर्वरु प्रचार करथिले प्रतिश्रुति देथिले वर्तमान से प्रतिश्रुति माने पूर्ण हेबा लागि जाउछे। स्वागत योग्य पदक्षेप आमर मन सरकारंकर होइछे अब विगत दिन रे बिजु जनता दल सरकार थिला जेनता कि चासी मानकर छुआ माने पाठ पढ़ी नै पारुने उच्च शिक्षार वंचित रहुथिले तांकर अर्थाभाव वंचित रहुथिले आज जहाँ भी हो आमर डबल इंजिन सरकार लोक मान मुख्यमंत्री मोहन चंद्र माझी जो योजना आई स्वागत योग्य जहाँफल आमर गरीब परिवार गरीब चाषी मान छुआ माने उच्च शिक्षित हो पारे एवं कृषि विद्यानिधि योजना रे से लाभवान हेबे सबू हितकांक्षी जिनिस गुड़ाक नौचन जेनटा कि गरीब छात्र छात्री मैंने पाठ भी पढ़ी नहीं पार्बार एवं पाठ पढ़ी पार्बे खुशी पढ़ी पार्बे गरीब परिवार जितकि भी अच्छा आगे बढ़ी भी पार्बे किटा गोटे आंशिक से मैंने आर्थिक स्वावलम्बी हो पार्बा बहुत गुट बढ़िया बढ़िया पदकेपटा मुझे तो खुशी कथा कहूँ ये मुझे कृषि विद्या योजना रे बहुत भल योजना कर सरकार के धन्यवाद देमो ये गरीब छुआ पा बहुत उपकृत हे आउ भल पाठ जी पढ़ी पार्बा से पारे आराम से कर्म निजुक्ति योजना सर्वप्रथमें इतिर लगे मोहन माझी सरकार के धन्यवाद देवी जे इलिया गोटे स्कीम ओडिशा प्रदेश ने आज चालू लागू करद्वारा कि क्षुद्र एवं नाममात्र चाषी पिला जदि एजुकेटेड अच्छे भल पाठ पढ़ुचे निश्चित भाव से एजुकेशन और उन्नति लगे सुविधा पाइबा राज्य सरकार बहुत सुंदर पदक्षेप नहीं आउ या फलरे आमर जिते भी गरीब छात्र छात्री अछन किंबा कृषक परिवार छात्र छात्री अछन से माने अति सुंदर भाव रे आईआईटी हो आईआईएम हो नीट हो सबु जगह रे निजे गरीब हेले भी पढ़ी पारे एटा राज्य सरकार के धन्यवाद देवा कथा। कृषक विद्यानिधि योजना गोटे एक प्रमुख योजना जोटा कि कृषक परिवार मेधावी छात्र छात्री माने या द्वारा उपकृत हेबे उच्च शिक्षा लाभ करिपारिबे एवं समाज में प्रतिष्ठित हो पारे तेणु सरकार कार्यक्रम जो योजना लागू करछन्दि निश्चित भाव यह गोटे अत्यंत गोटे सुंदर योजना पीएम विद्यानिधि योजना यही आम चाषी भाई भौनी मानक जमी पैसा पत्र मिलता है आम पिला उच्च स्तरीय पाठ पढ़ापाई जो स्कॉलरशिप हो कि अर्थ आकार किसी साहय होसबू आमको मिल पार तेणु जेहेतु ये सरकार ये योजना टी बाहर धन्यवाद एवं स्वागत सरकार जो योजना टी कर बहुत खुशी आम पाने पाठ पढ़ी पार नु योजन आम पे पाठ पढ़ी पिलाने योजन उपकृत हो पारे आम गरीब लोक आम पाने पाठ पढ़ी पार नो योजन आम पे उपकृत हो पारे। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी एवं माननीय मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी को नयागढ़ जिला तरफ विशेष विशेष धन्यवाद देवी ये सुजोग सरकार दौंस आम सरकार को थैंक्स धन्यवाद दौचु जे ये योजना फल साधारणत पर विशेषकर ग्राउंड जीरो रु जो लोक मैंने से रही बापा चाष कर पुओ चाष कर पिलांकर सुजोग मिल नाला से सुजोग पाने बेनिफिट पाइले यहाँ आम मैंने उपकृत हबु एवं साधारण जनता उपकृत हे गरीब चाषी मानक पाने सरकारी हूँ बेसरकारी हूँ स्कूल मानक पाठ पढ़ापी सरकार साहय करे जहाँ ओडिशा सरकार वर्तमान सरकार मोहन चंद्र माझी जी से जो करोजनाटी बहुत चाषी भाई मानक उपकार हम कौन पाई ना गरीब अभाव अनाटन रोकवा पाने पाठ पढ़ी पार ना जहाँ सरकार ये योजनाटा होगा फल से पाने निश्चय आगक बढ़े ओडिशा सरकार यह कृषि विद्यानिधि योजना द्वारा पाठ पढ़ाई पैसा अर्थ को विनियोग करेंगे जहाँद्वारा आम पाने पाठ पढ़ी पारिकी तर स्वप्न को साकार करें तेणु मुशा सरकार को धन्यवाद जनाऊँ कि जो विद्यानिधि योजना प्रणयन कराद्वारा आम छात्र छात्री मैंने बहुत उपकृत हो पारे जहा हौ सरकार को धन्यवाद कृषि विद्यानिधि बाहरी फर्म समस्त पिला पकाउं कारण जो गरीब श्रेणी चाषी पिला पाठ पढ़ी पार ना प्राइवेट रे गवर्नमेंट जहा हूँ एत सुविधा करूँ धन्यवाद समस्ते फर्म पकातु आठ पढ़ले आगक जब गरीब श्रेणी लोक केमती साहय पाइबे केमती भले चलिए पिला उपकृत हेबे जहा भल हे जो गोटे कृषक मान पाई एटा गोटे भल संस्था कर पिला गरीब श्रेणी थी कृषि जन थे पिला पाठ पढ़ी पार ना तेणु ये योजना से आगक पढ़े पार सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद।
ପୂର୍ବରୁ ରାଜ୍ୟ ଶାସନରେ ଥିବା ବିଜେଡି ସରକାର କୃଷକ ପରିବାରର ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀଙ୍କ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ପାଇଁ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ କାଳିଆ ଛାତ୍ରବୃତ୍ତି ଯୋଜନା। ସେଥିରେ ହିତାଧିକାରୀ ଚୟନରେ ଦେଖାଦେଇଥିବା ଅନିୟମିତତା ଯୋଜନାଟିକୁ ବିବାଦରେ ରଖିଥିଲା। ଏବେ ବିଜେପି ସରକାର ସମୟରେ ଆରମ୍ଭ ହୋଇଥିବା କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନା ସେଥିରୁ ମୁକ୍ତ ରହିବ ବୋଲି ଆଶା ରଖିଛନ୍ତି ରାଜ୍ୟବାସୀ। ବର୍ତ୍ତମାନର ମୋହନ ସରକାରଙ୍କ ବିଭିନ୍ନ କୃଷକ କଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନା ଲୋକପ୍ରିୟ ହେଉଥିବାରୁ କୃଷକ ପରିବାରର ପିଲାମାନଙ୍କ ଉଚ୍ଚଶିକ୍ଷା ପାଇଁ ଏହି ଯୋଜନା ମଧ୍ୟ ତାର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଓ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପୂରଣ କରିବାରେ ସଫଳ ହୋଇପାରିବ। ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ଆଉ ଜାଣିଲେ କିପରି ରହିଛି ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କ କୃଷି ବିଦ୍ୟାନିଧି ଯୋଜନାର ସ୍ଥିତି। ଏହି ନୂଆ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ରହିଛି ଅନେକ ଆଶା ଆକାଂକ୍ଷା। 2024-25 ଶିକ୍ଷାବର୍ଷ ପାଇଁ ଡିସେମ୍ବର 25 ଯାଏ ରହିଛି ଆବେଦନର ଶେଷ ସମୟସୀମା। ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ଛାତ୍ରଛାତ୍ରୀ ଏଥିରେ ସାମିଲ ହୋଇ ଯୋଜନାର ସୁଫଳ ପାଇପାରିବେ। ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କ ଏହି ଛାତ୍ର କଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନାଟି ତାର ଲକ୍ଷ୍ୟ ଓ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ପୂରଣ କରିବ ବୋଲି ବିଶ୍ୱାସ। ତେଣୁ ଆମେ କହିପାରିବା ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଆଉ କାର୍ଯ୍ୟକାରିତା ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଯୋଜନାଟି ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ଏକ୍ସଲେଣ୍ଟ। ଆଜି ଏଇଠି ରହୁଛି, ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆସନ୍ତା ସପ୍ତାହରେ ଏହି ସମୟରେ ଆଉ ଏକ ଯୋଜନା ସହିତ। ନମସ୍କାର। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ଶେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।